नमस्कार, मैं हूँ सुकृति रॉय और वन इंडिया हिंदी में आप सभी का स्वागत है। क्रिकेट के महाकुंभ में क्रिकेट का सबसे बड़ा मुकाबला खेला जा रहा हो तो खिलाड़ी बस इस बात का इंतजार करते हैं कि पहली चूक कौन करता है। ऐसे में एक एक गेंद पर पैनी नजर रखना जरूरी हो जाता है। मगर भारत पाकिस्तान के बीच मैनचेस्टर के ओल्ड ट्रैफर्ड में खेले गए मुकाबले में एक दिलचस्प नजारा देखने को मिला। दरअसल पाकिस्तान के खिलाफ मैच में भारतीय पारी के दौरान बारिश आने से खेल थोड़ी देर रुक गया था। उस वक्त टीम इंडिया की पारी का 47वां ओवर चल रहा था और भारत ने 4 विकेट खोकर 305 रन बना लिए थे। बारिश रुकने के बाद जब मैच दोबारा शुरू हुआ तो वहाब रियाज अपना ओवर पूरा करने आए। रियाज पूरे दम से भारतीय बल्लेबाज को आउट करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन तभी कैमरा पाकिस्तान के कप्तान सरफराज अहमद के चेहरे पर गया, जो उबासी लेते हुए नजर आए। इतना ही नहीं, हद तो तब हो गई जब सरफराज उबासी लेते हुए ही फील्डिंग लगाते भी नजर आए। सरफराज की इस हरकत का सोशल मीडिया पर अब जमकर मजाक बनाया जा रहा है। पाकिस्तान के पूर्व गेंदबाज शोएब अख्तर ने वेस्टइंडीज के हाथों करारी हार झेलने पर पाकिस्तान को लताड़ लगाई थी। उनके निशाने पर सरफराज अहमद भी रहे। अख्तर ने उनकी फिटनेस पर सवाल उठाते हुए कहा था कि उन्होंने सरफराज से ज्यादा अनफिट कप्तान नहीं देखा। वहीं शोएब अख्तर ने कहा था कि जब सरफराज टॉस के लिए गए तब उनका पेट लटक रहा था। अख्तर ने कहा कि इतना बड़ा पेट है उसका, इतना बड़ा मुंह है उसका, पहला पाकिस्तानी कप्तान देखा है इतना अनफिट। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ऐसी ही कई अन्य जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ।